अच्छा आर्मेचर ये वाला है। इसका टाइमिंग चेन देखिए, ये हुआ है ना टाइमिंग चेन। इसका प्रॉपरली टाइमिंग मिलाने के लिए एक शॉर्टकट उपाय बता दे रहा हूँ दोस्तों। हाँ, कभी भी वर्जन 3 चाहे वर्जन 4 चाहे कोई भी R15 हो, यामाहा का कोई भी गाड़ी हो, इसका टाइमिंग मिलाने का एकदम सिंपल तरीका है। यहाँ पे देखिए एक हेलो एवरीवन, वेलकम बैक टू माय चैनल, वेलकम बैक टू माय वीडियो। तो आज हम आप लोगों के सामने R15 V3 लेकर आए हैं, ठीक है, जो कि इसका इंजन खुला हुआ है यहाँ से। तो अभी आपको बैक कैमरा से दिखाते हैं और मिस्त्री जी हैं, पूछते हैं क्या इसमें इंजन में गड़बड़ है, सारा चीज़ आपको बताएंगे डिटेल से, ठीक है। तो ये रहा बाइक, जो कि आप देख सकते हैं पूरी इंजन यहाँ से निकाल दी गई है और इसका टाइमिंग चेंज जो है ना, हाँ, उतर गया था। अच्छा, तो गाड़ी का जो क्रेंक है, हाँ, वो जाम हो चुका था। अच्छा, पूरा तो जाम हो चुका था, तो इसके लिए हमने खोला है पूरा इंजन। क्या कि ये जो चेचिस दिख रहा है, हाँ, मॉडल गाड़ी का, हाँ, बिना खोले हुए कोई भी काम इसका संभव नहीं। हाँ, संभव तो नहीं था। तो मतलब ये कौन सी मॉडल है? वर्जन 3 है ना? तो वर्जन 3 और गाड़ी कहाँ की है ये वाली गाड़ी? ये रांची का गाड़ी, रांची का गाड़ी है। कुछ इसमें प्रॉब्लम इंजन में प्रॉब्लम तो है, लेकिन जिस प्रॉब्लम के लिए हमको दिया गया है बस उसी को सॉल्व करना है। अच्छा, उसी आप लोगों की इसका जो मतलब टाइमिंग चेन उतर गया था, टाइमिंग आउट हो गया था, उसके चलते मतलब गाड़ी का जो इंजन होता है वो खुलता है। तो मतलब टाइमिंग चेंज कहाँ पे होती है? देखिए ये बता रहा हूँ व्यूअर को, देखिए ये वो मैग्नेट कवर आपका, मैग्नेट कवर, ये खुला। अच्छा, देखिए ये टाइमिंग चेन यहाँ पे फिट रहता है, यहाँ से कनेक्शन यहाँ से लेके यहाँ पे रहता है। तो नीचे में यहाँ पे एक नाता रहता है मैग्नेट खोलने के लिए। हाँ, मतलब मैग्नेटिक कॉइल जिसको बोलते हैं ना, इसमें आर्मेचर कॉइल देखिए, आर्मेचर। अच्छा, आर्मेचर ये वाला है। इसका टाइमिंग चेन देखिए, ये हुआ टाइमिंग चेन। इसका प्रॉपरली टाइमिंग मिलाने के लिए एक शॉर्टकट उपाय बता दे रहा हूँ दोस्तों। हाँ, कभी भी वर्जन 3 चाहे वर्जन 4 चाहे कोई भी R15 हो, यामाहा का कोई भी गाड़ी हो, इसका टाइमिंग मिलाने का एकदम सिंपल तरीका है। यहाँ पे देखिए एक एरो का निशान दिया हुआ है, एरो का, ये अच्छा, इसको प्रॉपरली ये जो बोल्ट है, हाँ, यहाँ पे लगाना है इसको सीधा से। अच्छा, और एक मार्क यहाँ पे होगा, अच्छा, देखिए यहाँ पे, अच्छा, हाँ, यहाँ पे आपको मार्क दिख रहा होगा, ये मार्क दिख रहा होगा भाई, देखिए ये मार्क सिंपल सिटी, ये जो है ना, हाँ, इसके लेवल में रहना चाहिए। प्लस अगर और जानकारी जानना है, हाँ, तो यहाँ पे जो मैग्नेट का जो चाबी होता है, चाबी यहाँ से लेकर सीधे, अच्छा, ये लाइन में मिलाना है, लाके मतलब मिलाना होता है। हाँ, टाइमिंग एक तरह 3-4 तरीका से बता दे रहा हूँ। अगर जो मिस्त्री को नॉलेज में नहीं होगा, हाँ, कि R15 वर्जन 3 है, प्रॉब्लम होगा या कुछ भी होगा, तो उसके लिए टाइमिंग मिलाना सबसे बड़ा चीज़ है कि पिस्टन को देखिए, जैसे प्लग वाला खोलिए, प्लग खोल के मैग्नेट घुमा के देखिए, मेरा पिस्टन पूरा टॉप में है, दिख रहा होगा, पिस्टन पूरा टॉप में है। और सबसे बड़ा चीज ये मार्क मिलाना है, और ये मार्क मिलाना, ये मार्क ना, हाँ, बस ये दोनों चीज टाइमिंग परफेक्टली मिलेगा। अच्छा, टाइमिंग खराब कैसे हो जाती है? टाइमिंग चेन से प्रॉब्लम था, अच्छा, खोला हो तो ये सब मैंने सब नया डाला हुआ है, अच्छा, चेन वगैरह, ये हाँ, अंदर में पेड। तो क्या प्राइस है टाइमिंग चेन की? इसका अभी वही करीब 500-600 में आ जाएगा, इसका पूरा सेटअप आ जाएगा। अच्छा, मतलब 500 में पूरा सेटअप आ जाता है। हाँ, इसका पेड तो मिल जाएगा, 2 टाइमिंग चेन आ जाएगा। मतलब इसमें जो टाइमिंग वाला चेन रहती है, तो मतलब इससे कुछ गाड़ी में इफेक्ट क्या पड़ती है? टाइमिंग चेन मेन होता है, अच्छा, टाइमिंग चेन बैलेंसिंग करता है पूरा गाड़ी। अच्छा, मतलब से बल्ब का जो है ना रोटेशन होता है, हाँ, और गाड़ी सही सलामत से चलता है। अच्छा, तो और कुछ दिक्कत नहीं था गाड़ी में? नहीं, और कोई प्रॉब्लम नहीं था। अच्छा, और ये वाला तो ये है ना, इंजेक्टर है, ये इंजेक्टर पाइप है, हाँ, इंजेक्टर पाइप जिससे पेट्रोल सप्लाई होती है ना। तो और कुछ दिक्कत नहीं गाड़ी में? नहीं, बस वही टाइमिंग चेन का प्रॉब्लम था, कर चुका हूँ। ठीक है, तो चलिए, टाइमिंग मिलाना है जो भी मिस्त्री भाई को, ये सबसे इजी फार्मूला है, सबसे इजी फार्मूला है ना, जो कि ये वाला यहाँ पे आपको दिख रहा होगा, और फिर यहाँ पे जो बताया है ना। तो चलिए, बहुत बहुत धन्यवाद।